दोस्तों, सर्दी के मौसम में जिन लोगों को कफ जम जाता है, बलगम छाती में जमा हो जाता है, खिचखिचाहट होती है, सांस जो है वो सही से नहीं आ पाती, घुटन होती है। इसके अलावा आवाज़ बैठ जाती है, आवाज़ नहीं निकल पाती है। सर्दी से परेशान लोगों के लिए एक बेहतरीन फार्मूला दे रहा हूँ, आप इसको इस्तेमाल करें और इससे फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, लाजवाब रिजल्ट मिलने वाला है इस नुस्खे से। आप एक मरतबा इसको इस्तेमाल करें और देखिए आप कितना अच्छा नुस्खा है ये। इसमें आपको लेना है पीपलें बड़ी वाली 10 ग्राम। इसके अलावा कुलंजन लेना है आपको, यानी कि पान की जड़ 10 ग्राम। 5 ग्राम दक्खनी मिर्च, 5 ग्राम काली मिर्च। इन चीज़ों को आप बारीक पीस करके पाउडर बना लें। पाउडर बना करके इसको रख लें। अब इसमें 2 से 3 ग्राम, 3-4 चुटकी, 1 चम्मच शहद में मिक्स करें और मिक्स करके इसको चाट लें। इसको लेने के बाद कम से कम 1 घंटे तक आपको पानी नहीं लेना है। दोस्तों, इसको देखेंगे ये आपके हलक से नीचे उतरते ही अपना काम शुरू कर देगा और जितना भी कफ होगा आपकी छाती पर जमा हुआ, उसको सबको छाट करके निकाल देगा। खांसी में राहत मिलेगी, आवाज़ खुल जाएगा, सीना साफ होगा। जिन लोगों का काम पढ़ने पढ़ाने का है, उन लोगों को एक सुरीली आवाज़ देगा ये। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करें। बने रहें हमारे साथ, जल्द हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।